पानी कितना का है? 20 रुपया हम बेच रहे हैं पानी। पानी 20 रुपया हम बेच रहे हैं। सही है। 20 रुपया प्राइस है। 20 रुपया का है बोले आप? चाहिए भैया। आपका नाम क्या हुआ? अभी कंप्लेन जाएगा। 20 रुपया में पानी काहे बेच रहे हैं बताइए? बच रहा है कि नहीं इसमें पैसा? नहीं कैसे? हम लोग 1 रुपये काम करते हैं बस। अभी मैनेजर 2 मिनट में यहाँ आएगा, ठीक है? गलत मत कीजिए, जितना रेट है वही रेट में बेचिए। लीजिए उसको दे के आइए पानी। जनरल है इसका क्या मतलब है? और प्राइस हम देख नहीं चाहते कोई चीज़ का। कोई चीज़ का ओवर प्राइस कीजिएगा कंप्लेंट मार देंगे। वीडियो देख के हाल खराब, बोलता है 15 ही दीजिए।